Hello students, myself Kavita Bhatt from ETS. Today we will learn chapter 7, Little Red. What is this? This is traffic lights, right? Red says stop. Yellow says get ready. And green says go. Name 5 things that have the colors that you see in the traffic lights. हमें कोई 5 things के नेम लिखने हैं जिसके कलर ट्रैफिक लाइट से मिलते जुलते हो, राइट? वन हैज बीन डन फॉर यू, एक हमारे लिए लिखा हुआ है. एप्पल, एप्पल का कलर क्या होगा? रेड, राइट? राइट. अब इसके बाद हम कोई और रेड कलर का लेंगे, वो है टोमेटो. TOMATO. टोमेटो का कलर क्या आएगा? रेड, राइट. अभी येलो कलर का, येलो कलर में क्या आएगा? सन. सन का कलर क्या है? येलो, राइट. और उसके बाद लेमन, LEMON. लेमन का कलर भी क्या आएगा? येलो. उसके बाद हम लेंगे ग्रीन कलर का ट्री. ट्री का कलर क्या आएगा? ग्रीन. नाउ लेट्स सी video of the chapter. Little Red. One sunny morning, Little Red planned to visit her grandmother's house. Her mother, Mrs. Green, packed her a basket with a cake inside it. Mrs. Green warned her to be careful on the road, as there are many cars and buses about. Little Red promised her mother that she would follow all the road rules and set off into the city. Once she was on the road, however, she sees huge buses and cars zooming past her. She waited for it to stop before crossing, but they kept on moving past her. Little Red then started to cry in despair. A policeman spotted her and came towards her. He asked her what the matter was. Little Red explained to him how she wanted to cross the road but is unable to. The policeman took her to a nearby zebra crossing and explained how to cross the road safely. He told her to wait till the traffic light turned red and the pedestrian light turned green, till she walked across. He also explained the pedestrian light was the one with the figure of a man on it. The policeman then helped Little Red cross the road. Little Red thanked him happily and promised him that she would remember the road rules. She then made her way to her grandmother's house. Now, let's understand the story. In this chapter, there are 3 main characters: Mrs. Green, Little Red, and policeman, right? Now let's read the story. It is a sunny morning. वो धूप वाली morning थी, धूप वाली सुबह थी. Little Red is ready to go to her grandmother, Mrs. Orange's house. Little Red अपनी grandmother के घर जा रही थी. Grandmother का नाम क्या था? Mrs. Orange. Mrs. Orange के घर जा रही थी. Little Red says, Mother, can I take a cake for grandma? लिटिल रेड अपनी मम्मी से कह रही है, मम्मी क्या मैं ये केक ग्रैंडमा के लिए ले जाऊँ? मिसेस ग्रीन सेज, श्योर लिटिल रेड. हाँ क्यों नहीं लिटिल रेड, हियर इज़ अ फ्रेशली बेक केक फॉर योर ग्रैंडमदर. ये लो अभी अभी बनी हुई एकदम फ्रेश केक. लिटिल रेड सेज, सी यू सून मदर. लिटिल रेड कहती है, मम्मी हम जल्दी मिलते हैं. Here is a question. What did Little Red take for her grandmother? Little Red अपनी grandmother के लिए क्या ले जाने वाली थी? क्या ले जाने वाली थी? Cake, right? Here is a rhyming word. Sure, pure, soon, noon. Here is a glossary. Freshly, newly. Freshly यानी newly, अभी अभी जो बनी हुई हो वो. Mrs. Green says, be careful while You are on the road, Little Red. Mrs. Green कहती है, सावधानी से चलना जब तुम
रोड पर हो। देर आर बिग कार्स एंड लॉरीज दैट रश बाई फास्ट। वहाँ पर बड़ी बड़ी कार्स एंड बड़े बड़े ट्रक तुम्हारे बाजू में से फास्ट चल रहे होंगे। लिटल रेड सेज डोंट वरी मदर। लिटल रेड बोलती है तुम चिंता मत करो। आई विल फॉलो ऑल द रोड रूल्स। मैं सभी रूल्स रोड के फॉलो करूंगी। लिटल रेड केयरफुली वॉक्स डाउन द फुटपाथ। लिटल रेड बहुत ही सावधानी से फुटपाथ पर चल रही थी। अ कुकू बर्ड कॉल्स आउट टू हर। वो जा रही थी तभी कुकू बर्ड बोलता है। कार्स एंड बसेस ज़ूम बाय। कार्स और बसेस भी वहाँ से जा रही थी। हियर इज अ क्वेश्चन, विच बर्ड लिटल रेड हियर। कौन से बर्ड की आवाज़ सुनी थी लिटल रेड ने? तो हमें पता है ये कौन सा बर्ड है, कुकू, राइट। लिटल रेड से कू कू कुकू बर्ड। लिटल रेड भी बोलती है कू कू कुकू बर्ड। इट इज़ अ नाइस डे इजंट इट। ये बहुत ही अच्छा दिन है ना। बट लुक एट ऑल द कार्स। पर देखो ये सब कार्स को। हाई विल आई क्रॉस द रोड। मैं रोड क्रॉस कैसे करूँगी? आई विल वेट फॉर द कार्स एंड बसेस टू स्लो डाउन एंड रन अक्रॉस। मैं राह देखूँगी कार्स और बस स्लो हो जाए और फिर मैं भाग के सामने रास्ते पहुँच जाऊँगी। लिटल रेड लुक्स टू हर लेफ्ट एंड टू हर राइट। लिटल रेड अपनी लेफ्ट की तरफ देखती है और राइट की तरफ देखती है। द व्हीकल्स स्टिल ज़ूम बाय। फिर भी व्हीकल्स है वो जल्दी से जा रहे होते हैं। लिटल रेड बिगिन्स टू क्राई। अब लिटल रेड रोने लगती है। अ ट्रैफिक पुलिसमैन सीज हर। ट्रैफिक पुलिसमैन उसको देख लेते हैं। लिटल रेड सेज ओ नो आई विल बी स्टक हियर। लिटल रेड कहती है अरे नहीं मैं यहाँ फंस चुकी हूँ। आई कैन नेवर क्रॉस द रोड। मैं अब रोड क्रॉस नहीं कर पाऊँगी। आई कैन नेवर गो टू ग्रैंडमास हाउस। मैं अभी ग्रैंडमा के घर भी नहीं जा पाऊँगी। ट्रैफिक पुलिसमैन सेज डू यू वॉन्ट टू क्रॉस द रोड लिटिल गर्ल। ट्रैफिक पुलिस लिटल रेड से कहते हैं तुम्हें रोड क्रॉस करना है छोटी बच्ची? लिटल रेड सेज यस प्लीज। लिटल रेड ने कहा ट्रैफिक पुलिसमैन से हाँ मुझे रोड क्रॉस करनी है। ट्रैफिक पुलिस सेज प्लीज कम विथ मी टू द ज़ेब्रा क्रॉसिंग। ट्रैफिक पुलिसमैन कहते हैं ज़ेब्रा क्रॉसिंग तक मेरे साथ आओ। लिटल रेड सेज ओ यस दैट इज वेयर आई क्रॉस द रोड व्हेन आई कम विथ माय मदर लास्ट टाइम। ओ हाँ ये वही जगह है जहाँ पर मैं अपनी मम्मी के साथ लास्ट टाइम आई थी। आई फॉरगॉट ऑल अबाउट इट। मैं ये सब भूल गई थी। ट्रैफिक पुलिसमैन सेज यू सी व्हेन द ट्रैफिक लाइट्स टर्न रेड ऑन बोथ साइड द पेडेस्ट्रियन लाइट टर्न्स ग्रीन। सी द पिक्चर ऑफ अ मैन दैट इज व्हेन वी क्रॉस द रोड। वो देखो एक मैन की पिक्चर। जब मैन की पिक्चर ग्रीन हो जाती है तब हम ज़ेब्रा क्रॉसिंग पर से चल सकते हैं। हियर इज अ ग्लोसरी फुटपाथ अ नैरो वे एट द साइड ऑफ अ रोड फॉर पीपल टू वॉक ऑन। एक पतली सी जगह जो रोड के साइड पर होती है जहाँ पर लोग चल सकते हैं। नेक्स्ट जूम टू गो फास्ट। जूम मीन्स जल्दी से जाना। पेडेस्ट्रियन मीन्स अ पर्सन हु वॉक्स ऑन द रोड। जो रोड पर पैदल चलते हैं वो लोग। नाउ हियर इज अ क्वेश्चन हु हेल्प द लिटिल रेड। लिटिल रेड को किसने हेल्प की थी? ट्रैफिक पुलिस मैन ने, राइट। हियर इज राइमिंग वर्ड्स रोड लोड स्टक लक।
A place where people cross the road is called a zebra crossing. जहाँ पर लोग जिस पर से रोड क्रॉस कर सकते हैं उसे जेब्रा क्रॉसिंग कहते हैं. इट इज़ कॉल्ड सो बिकॉज इट हैज़ ब्लैक एंड वाइट लाइन्स लाइक अ रियल जेब्रा. उसे जेब्रा क्रॉसिंग क्यों कहते हैं? क्योंकि उस पर ब्लैक वाइट ऐसे जेब्रा जैसी लाइन होती है, इसलिए उसे क्या कहते हैं? जेब्रा क्रॉसिंग, राइट? लिटिल रेड सेज ओ थैंक यू सर. लिटिल रेड ने ट्रैफिक पुलिसमैन को थैंक यू कहा. ट्रैफिक पुलिसमैन सेज कम लेट अस क्रॉस द रोड टुगेदर. ट्रैफिक पुलिसमैन कहते हैं चलो अब हम दोनों एक साथ रोड क्रॉस करते हैं. लिटिल रेड सेज आई कुड नॉट क्रॉस द रोड बिकॉज ऑफ द बिग कार्स बसेस एंड लॉरीज. लिटिल रेड कहती है मैं कभी भी रोड क्रॉस नहीं कर सकती जब तक बिग कार्स बसेस और लॉरीज होते हैं तब तक. ट्रैफिक पुलिसमैन सेज हा हा नो लिटिल गर्ल. ट्रैफिक पुलिसमैन लिटिल रेड से कहते हैं नहीं ऐसा नहीं है लिटिल गर्ल. इफ यू रिमेंबर द रोड रूल्स नो कार और बस कैन कम नियर यू. तुम्हें अगर रोड रूल्स पता है याद रहते हैं तो कोई भी कार बस और कोई भी लॉरी तुम्हारे नज़दीक नहीं आ सकती. लिटिल रेड सेज माय ग्रैंडमास हाउस इज जस्ट अराउंड द कॉर्नर. मेरी ग्रैंडमा का मदर यहाँ कॉर्नर पर ही है. गुड डे सर. गुड डे सर. हियर इज अ राइमिंग वर्ड्स. थैंक ब्लैंक रोड लोड. सो टुडे वी हैव लर्न्ड चैप्टर 7 लिटिल रेड एंड ऑल्सो वॉच द वीडियो ऑफ इट. आई होप यू ऑल अंडरस्टूड टुडेज चैप्टर. थैंक यू. गुड बाय. टेक केयर.